अभी क्या साउंड है। कैरियर का 8.5 है। ये कंप्रेसर कुछ अलग नॉइस कर रहा है। ये क्या इशू है देखिए, कंप्रेसर का अंदर से कुछ अलग सा साउंड आ रहा है। तो चल रहा है, कूलिंग भी कर रहा है, एकदम ठंडा फील कर रहा है। क्या इशू है किसी को पता है तो बता दो। तो कंप्रेसर का अंदर कुछ अलग सा साउंड आ रहा है। ये 8.5 टीयर का कैरियर मशीन है।